देखो पापा कुछ भी कहेगा दवाइयां कराएंगे, कोशिश तो पूरा रही। अरे यार तू शुरू कही दियो कहीं था, आराम से चलियो। कहाँ गए पापा? अरे गाड़ी स्टार्ट करो तो छोड़ो यार, तू दवाई आई गई यार, चलावे कुमार में तो साइकिल नहीं ले पाए। कहाँ गए? बड़ी ठंडी है। अरे यार आग पापा तो खो हो। अरे लाने पाते बड़ी ठंडी है तो हूँ यार, एकदम से खाचो ना। चलो ज्यादा दिक्कत ना करो। कहाँ गए? अरे यार तो हम दवाई करावे ला ना कि पर्ची कटावे। आओ वहीं से आओ। नहीं कटी चलो। कहाँ गए पापा? अरे हमारे मुड़ी अब क्या करो तो यार। अच्छा चलो पापा हो तो लेके चलिए डॉक्टर के लगे ऐसे ही। देखियो सुमन का मुड़िया बचाओ। चल नहीं उतरो। अरे यार डॉक्टर उतरो। अरे यार बैठो यार, पापा परेशान ना करो, डॉक्टर साहब को परेशान करो। डॉक्टर साहब इनका खसिया खाते कुछ इलाज कर लेते हो। सुई लगा दी फिर पूरा मड़ा खत्म। चलो लगाओ। आराम से पूछो डॉक्टर साहब। अरे डॉक्टर साहब अरे हटो पापा हटो। कंफ्यूज करे है यार। हेलो भाई कुल दे दियो। डॉक्टर साहब माफ करो डॉक्टर साहब। अरे हुआ है यार, हाँ यार परेशान ना पापा, तो छोड़ो बताइए टाइम से कर डॉक्टर साहब देखते हैं। तू तो एकदम से बवाल कर आओ। पेशेंट का फोन है यार। बैठो। अरे डॉक्टर साहब लगा तू परा गए, चलो देखिए आओ। सुइया लिए रहे हो। देखो चलो डॉक्टर साहब चलो पकड़ मारो। कहाँ गए? यार सुई लगवा बैठो देखो मारो। कहाँ गए बप्पा? अरे यार अरे कहाँ गए बप्पा? मारो। अरे पापा मन के कहे लगाई दियो। हम डॉक्टर हो, कितने डॉक्टर हो? थोड़े दवाइयां बचा मारो डॉक्टर साहब मारो। बप्पा कहाँ से बता हो यार। उतरो तू ही बताओ दवाइयां कराई कि नहीं? अरे डॉक्टर साहब ना लगाओ, हमें बड़ा दर्द है। अरे लगवा कहाँ गए? अरे यार जैसे इलाज तो डॉक्टर खटोल है कि हुआ है। चलो अरे बप्पा का पकड़ बटन हो करो तो डॉक्टर साहब यही सेंट का सिनेमा गरम करो तो बता। अरे यार कहाँ बप्पा? अरे कहाँ गए हो तू? बड़ा तेज पेशाब लगा। अरे तो इलाज कराया है, पेशाब कराया आज। यार इस मारो चलो